अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? होप अच्छे होंगे। तो दोस्तों आप देखिए, मैं एक पर्शियन कैट परचेस किया हूँ, आपको दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों, कितनी प्यारी पर्शियन कैट है। ये ब्लू आइज में है और माशाल्लाह बहुत ही प्यारी है। आप देख सकते हैं, ये बहुत ही प्यारी है। मैंने इसके लिए ग्रास लगा दिया है। और एक छोटा सा बच्चा, जो ये मेरा बच्चा, देखिए कितना खुश हो रहा है। मैंने इसी के लिए परचेस किया ये पर्शियन कैट। अगर आपको चाहिए होगा तो इसके बच्चे मिल जाएंगे, बहुत ही कम और रिजनेबल प्राइस में मैं दे दूंगा। देखिए कितनी प्यारी लग रही है दोस्तों, ये देखिए। और ये रही छोटी सी बच्ची, माँ को देख रही है। आज बहुत ही ज्यादा मजा आ रहा है दोस्तों। ये मैंने नागपुर से मंगवाया है। और ये देखिए एक छोटा बच्चा और माँ को देखने, माँ ये लोग बहुत ही शाउट कर रहे हैं, बहुत हैप्पी हो रहे हैं माँ को देख के। छोड़ दो, काट देगी। अभी ये नई नई आई है माऊ, आटा रहने दो, काट देगी। देखिए, ये देखिए, ये ग्रास में बैठी हुई है। ये इसे ऐसा लग रहा है कि जैसे ये इसी का घर है। ये अभी फर्स्ट टाइम आई है दोस्तों, फिर भी इसे ऐसा लग रहा है ये काफी दिनों से यहाँ पे रह रही हो। ये देखिए, सारे बच्चे बहुत एक्साइटेड हैं, बहुत ही खुश हैं। तो दोस्तों ये बिल्ली अपने आप को आईना में देख रही है और सोच रही है कि इधर भी कोई बिल्ली है। और ये देखिए, इधर ये टॉय से खेलने आ गई। ये हमारी प्यारी बिल्ली, ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, प्यारी बिल्ली माँ है। हाँ, आ जाओ दोस्तों। लगता है इसे कुछ दिखाई दिया, ये देखिए। और ये पूरे अटैकिंग मूड पे है, ये देखिए। ये देखिए दोस्तों, ये बेड के नीचे देख रही है, सूंघ रही है कुछ, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा चूहा है घर में, उसे पकड़ने की कोशिश कर रही है। ये छोटा सा बच्चा काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड है इसे देख के। देखिए कितनी प्यारी सी बिल्ली है। ले, ले। क्यूट बिल्ली, क्यूट बिल्ली, ले। ये देखिए दोस्तों, इसकी मतवाली चाल, ये देखिए। इसका नाम मैं सोच रहा हूँ कुछ रख दूँ। इसका नाम मैं रखता हूँ दोस्तों, मैंने एसी बंद कर दिया है और देख सकते हैं इसे गर्मी लगने लगी है। और ये बाथरूम में जाने की कोशिश कर रही है, क्योंकि बाथरूम में पानी और ठंडा, इस वजह से वहाँ सोना चाहती है जाके। देखिए, ये देखिए, पर्दों से खेल रही है ये। ये देखिए दोस्तों, ये ऊपर चढ़ गई है आराम से, ये कुछ सर्च कर रही है। ये देखिए, ये हमारी प्यारी बिल्ली, ये देखिए। ये बच्चा इसको काफी ज्यादा पसंद नहीं कर रहा, ये देखिए, ये इधर आ गई है। ये देखिए दोस्तों, ये हम लोग के बेड में चढ़ गई है। ये देखिए, ये सब कोई डर रहा है इससे, ये पहला दिन है इसका लिए। ये देखिए नीचे चली गई फिर से। ये कुछ भी नजर नहीं आ रहा। फ्रिज खोल दिए, फ्रिज में ये झांक रही है, इसे कुछ नहीं मिला। इधर अंडे तो खाएगी नहीं है, इसे फ्रिज बंद कर दिए। पूरा मैट में खेल रही है। देखिए दोस्तों, ये टॉय से खेल रही है और अपने ही शीशा में मुंह देख के डर रही है। बच्चा अपना सामान छीन लिया, ये देना ही नहीं चाहता अपना कोई भी सामान। ये बच्चा, ये बिल्ली जो है, ये सामान से खेल रही थी, इसने इसे छीन लिया। ओ तेरी, ये रही हमारी प्यारी बिल्ली। बिल्ली प्यारी सी है, देखिए यहाँ पे सो गई है, कितनी प्यारी लग रही है ये हमारी कैट। देखिए दोस्तों, ये शीशे में अपने आप को देख रही है और ये यहाँ बैठी हुई है और ये सोच रही है उधर भी कोई बिल्ला बैठा हुआ है। ये देखिए, ये बच्चा इसे खिलाने में लगा हुआ है। देखिए, ये देखिए, ये दोनों साथ ही खेल रहे हैं, कितने प्यारे लग रहे हैं। ये रही हमारी प्यारी बिल्ली और ये रहा वो। छोड़, काट देगी।
तो दोस्तों मैं फाइनली ऊपर आ गया हूँ और अभी कबूतर बंद है, अभी मैं इनको खोलूँगा। काफ़ी अच्छा मौसम है, देखिए ये देखिए। और मैं ये आज लेके आया हूँ, इसमें मैं अपने कबूतर का फीड जो है दाना पानी इसको धो दूंगा, क्योंकि धोने से सही रहता है। क्योंकि जब मैं दुकान से लेके आता हूँ उसमें मुझे लगता है कुछ केमिकल मिला रहता है, यूरिया खाद मिला रहता है, जिसके वजह से कबूतर बीमार हो जाते हैं। और दोस्तों ये रहा उनका फीड, ये है गेहूं को मैं धो दूंगा, बाजरा है सब, ये सब धो दूंगा। और मक्का वगैरह भी सब धो दूंगा मैं अच्छी तरीके से। अभी धूप भी काफ़ी अच्छी है दोस्तों। तो चलिए बिना देर करते हुए कबूतरों को खोलता हूँ मैं। देख सकते हैं ये चना उबले हुए हैं, इनको मैं दूंगा क्योंकि ये इजीली डाइजेस्ट हो जाते हैं। और ये देखिए पेड़, ये जो हमारा, ये काफ़ी खूबसूरत लगता है सुबह सुबह के टाइम। यहाँ पे बहुत सारी पक्षियाँ आ जाते हैं। देर करते हुए चलिए चलते हैं और कबूतरों को खोलते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं ये चिड़िया गौरैया जो है, जो विलुप्त हो रही हैं, देखिए मेरे छत पे आई हुई हैं। दाना छिटा हुआ है तो ये भी यहाँ पे खा लेती हैं, ये भी आके। तो दोस्तों कबूतर आराम से मज़े से हैं अंदर। लाइट जल रही है, लाइट को मैं ऑफ कर दूंगा अभी थोड़ी देर में। और ये देखिए इसे तोते को मैं बाहर कर देता हूँ और अपने प्यारे बजीज को भी बाहर कर देता हूँ। ये देखिए अब ये कबूतर एक एक करके बाहर आ जाएंगे। आओ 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 आओ। देखिए दोस्तों अब सबसे पहले हमारा किंग आया है। यह हमारी ललसीरा है जिसकी फीमेल भाग गई है घर छोड़ के। 2 बच्चे थे और भाग गई है, बच्चों को हैंड फिट कराना पड़ेगा अब। ये देखिए सारे कबूतर बाहर आ रहे हैं एक एक करके। ये देखिए दोस्तों ये कबूतरी अंडों पे बैठी हुई है, फिर भी बाहर आ गई है, इसका मेल भी बाहर आ गया है। इसी तरीके से अंडे खराब हो जाते हैं। ये देखिए हमारी बड़ी फीमेल भी आ गई। दोस्तों ये रहे हमारे मुर्गा मुर्गी। ये देखिए इन्हें मैं अभी पानी दे दूंगा क्योंकि ये लग रहा प्यासे हैं। होप आपको ये ब्लॉग अच्छा लगा हो, क्योंकि दोस्तों हमारे घर एक नया मेहमान आया हुआ पर्शियन कैट, आप तो देखे ही हैं। बहुत ही क्यूट है, बहुत ही प्यारा है। होप आपको भी बहुत अच्छा लगा होगा। उसकी अपडेट मैं देता रहूँगा आपको वीडियो के माध्यम से। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय दोस्तों।